पहुंच गए फाइनली। आज हम लोग आए कार इवेंट जो कि यहाँ पे है अपना चर्चगेट में हो रहा है। हम लोग को एंट्री नहीं मिला था, बहुत लंबी लाइन लगा, बहुत लंबी लाइन थी। हम लोग तो कैसे तो कैसे करके बीच में घुस के आ गए। अभी आ गए, अभी आपको दिखाते हैं एक से एक कार। भाई यहाँ पे आने के लिए बहुत तरस रहा था, अभी आ चुका और को दिखाता हूँ।
अभी भी के ज़माने में तो गाइस अभी हम यहाँ पे आ चुके हैं, आधा कवर कर चुके हैं, आधा बाकी है। सुपर कार अभी तो लैम्बोर्गिनी फरारी बुगाटी सुपरकार्स बाकी है, लाइन में खड़े चलते आगे। रोल्स रॉयस की लाइन में स्पेशल कार है जिसको इवेंट में नहीं लिए, हाँ, उसको अलग से पार्किंग और में मैं खड़ी उसको की। पूरे इवेंट में ढूंढ रहा था भाई, कहाँ है वो कार, कहाँ है वो कार, अभी और ये दिखाते हम लोग को आपको। दिख गई फाइनली, ये देखो। बहुत बाहर खड़ी। कार इवेंट तो हो गया, वहाँ पे बहुत मज़ा कर लिए। अभी भूख लगा यार, कब से यहाँ पे बैठे वेटर प्लेट ला के दिया, चम्मच ला के दिया। खाना कब आएगा भाई? भूख लग रही है, बर्गर से आजू बाजू खाना खाते चलते बाहर खा के हो गया, अभी थोड़ा अच्छा लग रहा है भाई, फ्रेश फील हो रहा है। चलो वीडियो एंड करते, मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड बी विथ अस।